This conference will now be recorded. Now the Docker image, and Docker image, like there's a two way you create an image. The first dono hi process is a process of customize image. So Docker image, that means the Docker use customize image. कस्टम इमेज का मतलब है गाइस कि हम डेवलपर से अपने अकॉर्डिंग इमेज क्रिएट कराते हैं, लाइक विच ऑपरेटिंग सिस्टम इज रिक्वायर्ड, गॉट इट, हमें कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम चाहिए, आइदर विच सॉफ्टवेयर इज रिक्वायर्ड, आपको उस पर कौन सा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल चाहिए, ठीक है ना, विच एप्लीकेशन इज रिक्वायर्ड, कौन सी एप्लीकेशन रन होनी चाहिए, विच वेब कोड इज डिप्लॉयड, तो वेब कोड भी आपका कौन सा डिप्लॉय होना चाहिए, तो वो सारे की सारी चीजें आप क्या कर सकते हो, डिप्लॉय कर सकते हो. तो नाउ द सेम की पहला है कि यू कैन क्रिएट अ इमेज वाया कोड, और दूसरा इमेज यू कैन क्रिएट अ इमेज वाया कंटेनर. आपके पास टू वे है इमेज क्रिएट करने के लिए. देयर इज अ टू वेज टू क्रिएट अ इमेज. Via code you can create an image, or via container. Got it? Like your company requirement, I am create a one container. Company कहती है कि मैं container create करना चाहता हूँ Docker पे. In this container we need a operating system of Ubuntu. Got it? Also we need a one volume. Got it? Need a one वॉल्यूम और डायरेक्टरी, कि मैं कंटेनर हूं और मेरे पास एक डायरेक्टरी भी बन गया है विद द नेम ऑफ लाइक का आईसीसीपी डेटा के नाम. गॉट इट द पॉइंट? सो द फर्स्ट ऑफ ऑल हाउ टू क्रिएट अ कोड, राइट अ कोड, यू कैन गो टू एंड क्रिएट अ वन फाइल. सबसे पहले आपको एक फाइल क्रिएट करनी पड़ेगी और जिसको बोलते हैं डॉकर. सो द कोड ऑलवेज राइट इन अ डॉकर फाइल. तो जो कोड आप लिखेंगे वो कोड जो होगा वो ऑलवेज होगा आपके किसके अंदर राइट होगा, डॉकर फाइल के अंदर, और डॉकर फाइल के नाम से ही फाइल बनेगी, और ऑलवेज डी इज कैपिटल, तो डी ओ सी के ई आर डॉकर. तो अगर आपको कभी भी डॉकर की इमेज कोडिंग से बनानी है तो आपको पहले एक फाइल क्रिएट करनी पड़ेगी, लाइक आई एम क्रिएट अ वन फाइल विद द नेम इज डी सी वी टच touch and docker file. Now after that I'm just edit this file, so I'm just click vim docker file. Now this edit this file, your file is open. Next you can write a code. When you write a code, simply I'm just type a from. From always considered is like the operating system. So like Ubuntu. Ubuntu. So now the Docker engine क्या करेगा? Automatically इस image के अंदर से Ubuntu का pull करेगा और इस image के अंदर operating system को add कर देगा. Now second I'm create a volume. VOLUME. Volume, like you create a volume. And volume का नाम you can just give the volume name is look like between inverted comma, and you create a volume in a slash parent directory, or inside the parent directory iccp data, yeah, iccp vol1, and save this file. Aur aapko is file ko kya kar dena hai, save kar dena. Got it the point everyone? Is it clear? So this is the first way. So now how to create a volume, I to create a image via coding. So I'm just first of all create a one server, Docker engine. I'm logged in with portal. Okay,
Yes, F एंड यू नो वेरी वेल कि लास्ट क्लास में मैं सारी चीजें बता चुका हूँ कि आप डॉकर कैसे इंस्टॉल करना है. नाउ क्लिक ऑन लॉन्च इंस्टेंस. अमेज़न लिनक्स. दिस इज डॉकर इंजन. Select the existing security group. Select the existing. Or either guys, there the one more options. If you create a one more, so like this is your Docker engine machine. In this machine, you create a one file. Like you create a one file with the name. You create a one file is available. Like a file name is like Tarun Data. आप चाहते हो कि तरुण डेटा मेरा कॉपी हो जाए कहां पर? पर्टिकुलर इस कंटेनर के अंदर जो Ubuntu है. Ubuntu के अंदर किसी भी डायरेक्टरी के अंदर. Got it? तो वो भी आप क्या लिख सकते हो, उसका भी कोड आप लिख सकते हो. तो फर्स्ट मैं आपको ये करा रहा हूँ, देन सेकंड ये कराऊंगा. तो दो तीन में आज आपको डॉकर फाइल्स के थ्रू इमीडिएट डिप्लॉय कर. तो नाउ आई एम जस्ट लॉगिन विद पोर्टल. कॉपी पब्लिक आईपी. Now sudo sudo su hyphen yum-instr install docker hyphen y. Now servic service docker start start. Now the do docker docker ps. There is no any container. Docker images. There is no any images available. Got it, guys? Now clear. So guys, I'm just clear. There's no any image. Now I'm just create a one Docker file. Touch doc. D is capital. Docker Docker file. File. Now vim Docker file. Now the from from is equal to ubuntu Ubuntu. Now volume, so always is available in capital. Click between bracket between inverted comma is like in slash. Like I'm just create a volume with the name of India Vol 1. I'm create one volume with the name of India Vol 1 between inverted comma is close and then bracket is close. Now this is small code. Like skip colon
W. वन बाय वन वो कोडिंग के अकॉर्डिंग आपको ये ML लैंग्वेज आती है आप करते हैं. नाउ गाइस यू कैन सी कि आई एम स्क्रेड एंड नाउ हाउ टू बिल्ड इमेज. सो व्हेन यू बिल्ड इमेज यू कैन टाइप अ कमांड DOCKER डॉकर build hyphen t इज कॉल्ड अ टैग और गिव द वॉल्यूम नेम लाइक my wall या अदर वर्ड इज I India wall image. तो मैंने क्या नाम दे दिया India wall image and space देके dot आपको जरूर लगाना है. dot का मतलब है वो local directory local file को call करे. डॉट का मतलब है कि ये इस डॉट से इस डॉकर फाइल को उठाएगा. नाउ इंटर तो देखिए गाइस इस फर्स्ट ऑफ ऑल इज फेच द उबंटू इमेज सेव दिस इमेज इन दिस सिस्टम एंड ऐड इन अ कस्टम इमेज मेरी इमेज के अंदर ऐड करेगा. सेकंड उसने बोला उसने क्रिएट अ वन वॉल्यूम लाइक यू कैन सी लाइक अ DOCKER डॉकर IMAGES इमेज. Like अब आप एक ऐसा इमेज चाहते हो जिसके अंदर आप कहते हो गिट इंक्लूड हो या जेंकिन इंक्लूड हो ये सारी चीजें इंक्लूड है. तो आप क्या करेंगे आई एम जस्ट एडिट अ डॉकर फाइल विम डॉकर फाइल आई एम टाइप लाइक अब मैं चाहता हूं उबंटू आई फॉर इंसर्ट उबंटू को लेटेस्ट इमेज ये ले ले. कौन सी इमेज ले ले लेटेस्ट इमेज ले. एंड लाइक का वॉल्यूम की जगह मेरे को वॉल्यूम नहीं है मुझे क्या करना है कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करा. गिट क्या है मेरा सॉफ्टवेयर है और सॉफ्टवेयर कब तक कोई भी चीज इंस्टॉल नहीं होती कंटेनर में जब तक उसकी रेपोजिटरी अपडेट ना हो. तो मैं क्या करूंगा रन इज इक्वल टू एपीटी हाइफन गेट अपडेट हाइफन वाई या एपीटी हाइफन गेट हाइफन वाई अपडेट. Secondly, I'm type another command is run apt hyphen get hyphen y install git or either you can type install docker. The choice is yours कि आप यहाँ पर जो भी चीज लिखना चाहते हो लिख सकते हो. गॉट इट एवरीवन मुझे भी पता कमांड गाइस इज इट क्लियर. यस सर. किसी का कोई क्वेश्चन. नाउ आई एम स्किप कॉलन डब्ल्यू क्यू और मैं टाइप अ कमांड लाइक अ गिट इमेज and give the name of this image git image. So now include ki ab iske andar kya git already installed hoga. So pehle kya kar raha hai dekhiye stage 2 of 3 ki yani ki ubuntu to isi machine pe tha to isne koi pull nahi kara. Second ab ye kya kar raha hai uske repo ko update karega aur then install a git aur ye sab bana ke image create kar dega. So ye yahan par image create ho rahi hai container nahi ban raha hai. क्लियर. एंड यू कैन सी लाइक अ DOCKER डॉकर IMAGES इमेज. सो नाउ यू कैन सी द गिट इमेज इज ऑल्सो अवेलेबल. नाउ कि अगर आपने कोई यहाँ पे फाइल बनाई है लाइक अ DOCKER डॉकर लाइक अ TOUCH टच लाइक अ CLOUD क्लाउड डेटा. आपने एक फाइल बनाई है क्लाउड. मैं चाहता हूं कि ये क्लाउड डेटा मेरे डॉकर के अंदर
पर्टिकुलर किसी कंटेनर के अंदर जाए। तो मैं क्या करता हूँ, जस्ट क्रिएट अ फाइल, डॉकर फाइल, और नाउ एट दिस टाइम आई एम जस्ट क्रिएट की मैंने लिखा फ्रॉम और मैं यहाँ पे लिख रहा हूं लाइक अ वर्किंग डायरेक्टरी, गिव द नेम ऑफ वर्किंग डायरेक्टरी। तो द वर्किंग डायरेक्टरी मेरी क्या है, डब्ल्यू ओ आर के वर्क डी आई आर, यानी कि आप किस डायरेक्टरी के अंदर काम करना चाहते हो, वो फाइल को एड ऑन करना चाहते हो। तो लाइक मैंने क्या वर्क डायरेक्टरी स्लैश टेम्प, मेरी एक टेम्प डायरेक्टरी ऑलरेडी बनी हुई है, मैं टेम्प डायरेक्टरी के अंदर या वार डायरेक्टरी के अंदर जो भी डायरेक्टरी आप बनाना चाहते हो या हमने जो डायरेक्टरी बनाई है इंडिया के नाम से उसके अंदर, तो आप उसका नाम भी दे सकते हैं, बट मैं वो एग्जिस्टिंग इमेजेस यूज नहीं कर रहा, मैं न्यू बना रहा। तो मैं चाहता हूं जो मेरी टेम्प डायरेक्टरी है उसके अंदर क्या करे कि एक कंटेंट राइट हो, क्या राइट हो जाए, एक कंटेंट राइट हो जाए या मेरी कुछ भी राइट हो जाए। सो लाइक मैं यहाँ पे लिखता हूँ वर्क डब्ल्यू आर के वर्क डी आई आर टेम्प और देन इको, द कमांड इज रन इको। सो गाइस इको से भी ना आप अपनी फाइल बना सकते हो, इको बिटवीन इन्वर्टेड कॉमा डब्ल्यू ई एल सी ओ एम ई वेलकम टू माई वाई ओ यू टी यू बी यूट्यूब चैनल ICCP info TECS tech। तो मैंने बनाया कि एक फाइल में बना रहा हूं कहां पे greater than slash temp, और temp के अंदर किस नाम से फाइल बन जाए, लाइक मैंने दे दिया कि तरुण फाइल वन, कि मैं चाहता हूं कि तरुण फाइल नाम के से, नाम से मेरी क्या बन जाए, एक फाइल बन गया। नाउ द एनवायरनमेंट की ई सी एच ओ आएगा यहाँ पे इको। नाउ कि मैं चाहता हूं कि ऑथर एनवायरनमेंट, तो इज ऑप्शनल कमांड लाइक माय नेम गौतम, मैंने अपना नाम भी दे दिया कि पता लगे कौन काम कर रहा है ऑथर। और लाइक मैं अब चाहता हूं कॉपी, मैं क्या चाहता हूं कॉपी, तो कॉपी के लिए मैंने यार वो इमेज कहां पर बना रही है, फ्लैश ग्रुप में फाइल की लोकेशन कहते हैं होम डायरेक्टरी थी या कौन सी थी। चलिए मैं क्या करता हूं, मैं यहां पे करना चाहता हूं सी ओ पी वाई कॉपी, और कॉपी में करना चाहता हूं कि मेरी जो फाइल है कॉपी हो जाए, कॉपी फाइल का नाम क्या था, फाइल का नाम क्या था जो हमने अपने बेसिक सिस्टम पे बनाई थी, नहीं यार चलो मैं एक नई फाइल बना लेता हूं, लाइक कॉपी हो जाए आईसीसीपी file फाइल वन, दोबारा फाइल हम क्रिएट करते, तो मेरी आईसीसीपी फाइल वन कॉपी भी हो जाए मेरी बेस मशीन से कहां पर टेम्प डायरेक्टरी के अंदर। क्लियर? और अगर वो मेरी जिप फाइल है, ठीक है, या मेरी कोई जिप फाइल भी पड़ी हुई है, तो मेरी वो जिप फाइल भी यहाँ पे हो जाए, लाइक अगर आपने कोई जिप फाइल बना रखी है टेस्ट नाम से, टेस्ट डॉट टार, तो आपने अगर कोई जिप फाइल भी बना रखी है तो जिप फाइल भी आपकी हो जाए, तो एड टेस्ट डॉट टार और डॉट जी जेड क्यू जेड, दिस इज द एक्सटेंशन ऑफ जिप फाइल स्लैश टेम्प। तो कॉपी के लिए आप कॉपी करेंगे, ऐड के लिए आप ऐड करोगे, तो ना मैं हम रिमूव द ऐड क्योंकि टेस्ट डॉट टार मेरी कोई जिप फाइल नहीं है, और अगर आप बनाना चाहते हैं तो हम बना के भी देख लेंगे टी एम पी टेम्प। नाउ द एस्केप कॉलन डब्ल्यू क्यू, तो अब तो मेरा कोड सही हो गया, एंड नाउ लाइक इमेज नेम इज लाइक
क्या नाम दें इसका, लाइका TRAU enter hyphen image. So I'm not built, first of all I'm just create a two file and create a one file like a touch. और फाइल नेम ICCP क्या दिया था, FILE फाइल वन, और दूसरी हमने दी थी TOUCH टच TEST टेस्ट डॉट टार डॉट जी जेट टू जेट. एलएस गाइस दिस, ये सारी फाइल्स मेरी बेस मशीन पे है. नाउ आई एम बिल्ड अ डॉकर फाइल, एक बार और हम देख लेते हैं कि डॉकर फाइल का कंटेंट. वी यूजिंग अ कैट कमांड. यस दिस इज अ कंटेंट ऑफ फ्रॉम उबंटू लेटेस्ट टैम वर्किंग गलत. तो गाइस एडिट जरूर कर लेना अपनी फाइल्स को अगर कहीं पे कोई भी हो. तो मेरे टैम की स्पेलिंग गलत है तो VIM दोबारा से हम एडिट करेंगे और यहाँ पे जाके TMP होगा. गॉट इट, क्लियर एवरीवन? Keep colon WQ. Now I'm just write a code. So build a image. So it's a simply Docker build hyphen T or like give the image name is like TMP, temp image. Got it the point? And now dot and now press enter. So now guys you can see this successfully built. Working directory temp में गया, वहां जाके उसने welcome to ये file बनाई है और सारी चीजें बनाई है. So now you can see DOCK या Docker IMAGES image. Now कि हमने तीन images बनाई है. Now I'm created तीन container. I'm created three container. अब मैं क्या कर रहा हूँ, थ्री कंटेनर क्रिएट कर रहा हूँ लाइक DOCKER डॉकर RUN रन स्पेस हाइफन आई स्पेस हाइफन डी हाइफन हाइफन नेम, और पहला कंटेनर का नेम दे रहे हैं लाइक अ टेम्प हाइफन कॉन वन. गॉट इट, टेम्प हाइफन कॉन वन, और गिव द इमेज नेम इज, माय इमेज नेम इज TMP हाइफन IMAGE इमेज. Now I'm just created, this is the first container. Now I'm create a second container like a git container 2, and they give the name is like a git image, git hyphen image. It's create a second container also, and now that I'm just create a third container is look like a volume. So now the third container name is vol-con3 and give the India volume image. So guys देखिए इस बार मैं कोई image pull नहीं कर रहा हूँ, सारी images हमने किसके through बनाई है, code के through बनाई है. Vol change कर दिया ना, नाम डिफरेंट होना चाहिए, सेम नहीं होना. वॉल्यूम थ्री, यू कैन गिव द एनी नेम, एंड इमेज नेम इज इंडिया वॉल इमेज, एंड नाउ इंटर. सो गाइस नाउ आई हैव क्रिएटेड थ्री कंटेनर्स टाइप DOCKER डॉकर पीएस. नाउ द ऑल थ्री कंटेनर इज लॉगिंग. नाउ आई एम जस्ट लॉग इन विद कंटेनर एंड चेक. So now the first of all I'm just logging with India volume. So if volume is available or not, first time check. So I'm just logging with docker exec execute hyphen it, give the volume vol hyphen con con 3 slash bin slash bash. So you can name, use either name or either ID. Type a ls command, you can see the India volume is available. Got it guys? Already Mila. Now I'm just go to the CD India volume
And now create a file. I'm create a file with the name of like touch touch, or I'm create a file like Atul, like Gaurav, like Vipul, like Rakesh. And now type the ls command. Working guys, volume हमने बनाया था, एक में हमने git install करा था. So now exit. Now the second is git hyphen contour. And now the which which git. You can see the git is already installed, and git version. तो वो सारा काम, वो टाइम बच गया आपका. पहले मशीन बनाते थे, अपडेट करते थे, गिट कमांड चलाते थे. अब अगर मुझे कभी भी गिट चाहिए तो मैं इस इमेज से क्या करूंगा, आई एम क्रिएट अ कंटेनर. इस इमेज से बना लूंगा तो गिट वगैरह कुछ भी इंस्टॉल करने की जरूरत मेरे को पड़ेगी. क्लियर एवरीवन? नाउ कि मैंने कॉपी पेस्ट भी करा था टेम्प, तो EXIT exit. Now the next is temp container one and temp. Now login. Now type the ls command. So you can see कि सारी की सारी चीजें आपकी यहाँ पर आ चुकी हैं. ICCP file one Tarun file. Got it? और tar dot view. और ये देखिए मैं किस डायरेक्टरी के अंदर हूँ, cd slash temp के अंदर. क्लियर एवरीवन? तो मैं डायरेक्ट मेरी वर्किंग डायरेक्टरी के अंदर ही चला गया. तो मैंने लिखा था वर्किंग डायरेक्टरी का मतलब है कि मैं जैसे ही लॉगिन करूं तो डायरेक्ट वही मेरी डायरेक्टरी ओपन हो. इधर यू कैन टाइप अ cd और आप ls करेंगे तो देखिए यहाँ पे कुछ नहीं आ रहा. आप cd करके पहले स्लैश के अंदर गए, देन आपने ls करा, सारी डायरेक्टरीज आ गई. temp directory guys ye rahi aapki. I'm just go to cd temp and now type the ls. you can see ki jo maine file apne system pe banayi thi iccb file one aur test, to wo bhi aapki iske andar aa gayi image ke andar. plus maine ek file online kari thi uske andar content bhi likha tha. so like a cat tarun file. see, welcome to my youtube channel iccb. clear everyone? Yes, sir. So this is the first way you can create an image. Second, if you remember in a cloud, कि cloud में custom image का मतलब क्या था? अगर आप चाहते हो कि आपने किसी container पे काफी सारा काम करा हो, आप उसकी भी image बना सकते. Look like कि मैंने मेरा एक container है और उस container के अंदर मैंने मेरा एक container है. This container name is called VOL1 volume container 2. Got it? और इस कंटेनर के अंदर मैंने क्या करा है, कुछ फाइल्स बनाई थी. लाइक अभी आप कैंडिडेट के नाम लिखे, यस और नो, विपुल, गौरव. आप चाहो तो यू कैन क्रिएट अ कंटेनर टू इमेज. यू कैन क्रिएट कंटेनर टू इमेज एंड इमेज टू कंटेनर. आप कंटेनर से कंटेनर टू क्रिएट इमेज इमेज कर सकते हो. तो जो भी कंटेनर के अंदर होगा वो सब इमेज के अंदर आ जाएगा. एंड देन इमेज टू कंटेनर क्रिएट कर सकते. तो अभी तक हम क्या कर रहे थे, हम इमेज टू कंटेनर तो बना रहे थे, बट वो जो इमेज थी वो हम फाइल के थ्रू बना रहे थे. यस और नो? वो इमेज हम क्या बना रहे थे, फाइल के थ्रू ही बना रहे थे ना. तो नाउ कि अगर आपको कंटेनर टू इमेज और इमेज टू कंटेनर क्रिएट करना हो तो आप किस तरीके से करोगे,
Got it, everyone? So now I'm just docker ps. You can see these are the containers is running on. Now you can create image. So docker commit commit. And keep the container name. Got it? Give the container name. कि आप किस container की image बनाना चाहते हो? So like vol hyphen con con 3. Clear? Or give the image name. Image name like a wall custom image. Clear? अब मैंने container की image बनाई है. Now you can see docker images images. So wall custom image के नाम से एक image आपको show कर रही है पहले number पे. Now I'm just create a new container docker run hyphen it initialize terminal कर रहा हूँ मैं. Login भी कर लूँगा साथ के साथ check करने के लिए. Hyphen hyphen name is like a custom custom hyphen con con 4. Then give the image name. So image name is इस बार मैं ये वाली इमेज यूज करने slash bin slash mesh. Now tap the ls. You can see the iccp India volume 1 is coming, क्योंकि ऑलरेडी इस पे था, इस पे भी अपने आप ही आ गया क्योंकि मैंने उसी की ही कॉपी कर दी. cd India volume 1 and I tap the ls. So okay, वो फाइल नहीं आई क्योंकि मेरे को वो फाइल कंटेनर लॉगिन करके दोबारा से बनानी थी. क्लियर गाइस? सो वॉल्यूम आ गया. सो अगर आप अगर आपको कंटेनर्स का बनाना है तो आपको कंटेनर को एक बार एग्जिट करके दोबारा से लॉगिन करके फाइल बनाना. तो आप देखेंगे वो प्रीवियस जो डेटा भी था वो सारा डेटा भी आपके इस कंटेनर पे आ जाएगा. क्लियर एवरीवन? नाउ द नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट इन डॉक्टर का जो हम पढ़ने वाले हैं वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट, जो कि ऑलवेज इंटरव्यू में पूछा. तो ये तो था इमेज का. तो नाउ द नेक्स्ट टॉपिक डॉक्टर वॉल्यूम. तो गाइस वो था आपका एक जो वॉल्यूम दिया था ना, वो डिड लुक लाइक अ डायरेक्टरी भी आप बोल सकते हैं कि आपको कोई डायरेक्टरी बनानी है वॉल्यूम. तो वॉल्यूम कॉल्ड पार्टीशन होता है, डायरेक्टरी लुक लाइक अ फोल्डर. अगर हम बात करते हैं डॉकर वॉल्यूम, अब मैं क्या करता हूं, डॉकर वॉल्यूम को शेयर करना चाहता हूं. शेयर वॉल्यूम, शेयर वॉल्यूम का मतलब है कि मेरे पास एक कंटेनर है. गॉट इट? दिस इज द वन कंटेनर. इस कंटेनर के अंदर मैंने एक वॉल्यूम बनाया है. दिस इज माय वॉल्यूम. वॉल वन एंड दिस इज अ कंटेनर. Now, मैं चाहता हूं कि इस वॉल्यूम वन को मैं कंटेनर टू के साथ या कंटेनर थ्री के साथ और एनी अदर कंटेनर, आप किसी भी कंटेनर के साथ शेयर करना चाहते हो. गॉट इट माय पॉइंट? क्या करना चाहते हो? शेयर लाइक दिस इज अ मेटेरियल.
Now guys, so I'm just create a container container 2 and now the container 3. So always remember you share a volume when you create a container. The volume share. Here when create container, the volume does not share in existing container. Got it? तो वॉल्यूम कभी भी आपके बने हुए कंटेनर के साथ शेयर नहीं होगा, जब आप कंटेनर बनाओगे तभी ही शेयर हो सकता है। तो लाइक कि मेरे पास एक कंटेनर वन है वॉल्यूम वन, मैं चाहता हूं कि ये जो वॉल्यूम वन है ये मेरे कंटेनर टू के साथ भी शेयर हो और कंटेनर थ्री के साथ भी शेयर। गॉट इट गाइस? Now इसका बेनिफिट क्या है यार, when the container one upload any data, like it's upload any file with the name of data, so this file auto replicate in this container and it auto replicate on this container, together the common project हो गया, clear? Now if your container is stopped, there's a no effect. This data is also display or work in this container or this. तो यहाँ पे data sharing हो रही है कि अगर आपको data sharing करनी है container to container वो किस तरीके से करें। Now the दूसरा other option is also available कि this is your base machine, like this is your base machine. In this machine there is a one data file is available, this data file is available. So guys, either you can share a base machine data with container also. आपकी कोई फाइल बेस मशीन में है तो आप उसको कंटेनर के साथ कैसे शेयर? So like you can also share with this. कि अब अगर यहां पे कोई डेटा फाइल है तो वो डेटा फाइल ऑटोमेटिकली कहां पे आ जाएगी? फाइल। और अगर आप यहां पे कोई फाइल क्रिएट करते हो एक्स वाई जेड तो वो फाइल ऑटोमेटिकली यहां पर भी आएगी। गॉट इट? यानी कि अगर आप कोई फिजिकल मशीन पे डेटा रख रहे हो तो आप उसको भी कंटेनर में मूव करा सकते हो। दिस इज कॉल्ड अ शेयरिंग। सो हाउ टू share a volume between container or between base machine to container. Guys, clear the concept? Yes sir. जरूरी है ना data sharing, तो होना जरूरी है ना कि सारी चीजें थोड़ी ना container to container अगर data share करना है तो कैसे करेंगे, वो भी तो जरूरी है ना, क्योंकि हर बार तो हम ये नहीं है कि data पहले container में डाला फिर उसकी image बनाई और फिर उसके थ्रू नया container बनाया, वो तो काफी lengthy process है ना। तो अगर कोई कॉमन प्रोजेक्ट है तो हम क्या करते हैं, वॉल्यूम शेयरिंग बना के रखते हैं। तो नाउ आई एम जस्ट गो टू कंसोल एंड नाउ क्लिक ऑन एग्जिट और बिफोर एग्जिट आई एम जस्ट डॉकर डॉकर पीएस एंड नाउ आई एम जस्ट कम टू डॉकर डॉकर एसटीओपी स्टॉप and give the container IDs. I'm delete everything and create a new one. Okay. So last class I'm already explained the how to start container, stop container, login container, each and everything. And now the delete container. So same all command, routine commands hai.
Now remove and like type the docker ps. So nothing is any container. If you can type the docker ps-a, so it shows the stop container also. There's the one custom image container is running on stop. So now I'm also delete this container, docker rm, and give the container ID. Now there's no any container like a docker docker images images. There's the n number of images available. Like a command is docker docker. Kya command thi? Rm image image rm hyphen rm. Only rm the hyphen rm the guys. Rm and now always put them. I mean, so yahi command do. Give the image ID. Paste one. Two. So ये सारी images थी. Paste three. और मैं Ubuntu को नहीं कर रहा क्योंकि मैं अभी इसको use कर रहा हूँ. ठीक है. Now the all image is removed and like a doc a docker images. Now the clear. Now guys, the how to use this practical. ठीक है docker volume. So the docker volume के लिए सबसे पहले मैं क्या करता हूँ कि I'm create one container. ठीक है तो मैं क्या करता हूँ या तो मैं डायरेक्ट वॉल्यूम बना लेता हूं या मैं क्या करता हूं डॉकर फाइल के थ्रू बना लेता हूं इमेज बना के. ठीक है तो डिलीट नहीं करनी चाहिए थी उसी के थ्रू कर लेते हैं. सो आई एम जस्ट वी आई एम डॉकर फाइल एंड डॉकर फाइल के अंदर आने के बाद गाइस मैं यहाँ पे रिमूव कर देता हूँ सारी चीजों को. आई फॉर इंसर्ट आई एम रिमूव दिस वन एंड नाउ आई एम जस्ट क्रिएट अ वन वॉल्यूम्स. Type a command is volume volume or I'm just create a volume between a bracket between inverted comma like a slash with the name of amit. Amit got it. So main amit ke naam se ek volume create kar raha hu. Escape give the name of amit for insert amit hyphen volume volume clear and now keep colon wq then docker docker build. एक चीज ध्यान रखना गए कभी आप कोड से अगर इमेज बना रहे हो तो कमांड यूज होती है बिल्ड और कंटेनर से बनाते हो तो कमांड यूज होती है कमिट. Got it? When you use a code, अगर आप डॉकर फाइल के थ्रू इमेज कराते तो बिल्ड कमांड का यूज होगा और अगर कंटेनर के थ्रू बनाते तो यूज इन कमिट. डॉकर बिल्ड और गिव द हाइफन टी फॉर टैग गिव द इमेज नेम इज लाइक अ माय आईएमएजी इमेज एंड डॉट एंड नाउ आई एम डॉकर या डॉकर आईएमएजी इमेजेस नाम क्रिएट container docker docker run run space hyphen it space con container one. I'm create a container one और container one के बाद image name is my img image और slash bin slash bash bash. I'm just create image my img image. Okay guys bataiye kya error hai. Got it. Container ke liye hyphen hyphen name command. Now the ls you can see the amit volume is available in a first td amit volumes के अंदर गया मैं
एंड इसके अंदर मैंने FIL फाइल लाइक आर ए के एस एस राकेश ए टी यू एल अतुल जी ए यू आर ए बी गौरव एंड क्रिएटेड दिस फाइल सॉरी touch ls clear now exit with container doc docker ps no the always ki agar aap container to volume so aapka ps hyphen a to aapka stop hoga now how to share volume the command is command is docker docker run run hyphen it hyphen hyphen name name con container two मैं create कर रहा हूं but it hyphen hyphen privileged is equal to true space hyphen hyphen volumes volume hyphen from which container con one got it plus ubuntu ubuntu image for container two slash bin slash bash देखिए इस कमांड का मतलब क्या है कि मैं एक कंटेनर बना रहा हूं काउंट टू के नाम से बट मैं उसके अंदर प्रिविलेजेस शेयर करना चाहता हूं हाइफन हाइफन पी आर आई वी आई एल ई जी ई डी प्रिविलेज इज इक्वल टू ट्रू और मैं हाइफन हाइफन वॉल्यूम फ्रॉम कहां का वॉल्यूम कंटेनर वन का वॉल्यूम बट Ubuntu मैंने क्यों दिया इस कंटेनर टू के अंदर भी तो कोई ना कोई इमेज होगी ना क्योंकि मैं इमेज शेयर नहीं कर रहा मैं सिर्फ क्या शेयर कर रहा हूं वॉल्यूम गॉट इट द पॉइंट स्लैश बिन स्लैश बैश नाउ इंटर तो फ्रॉम की स्पेलिंग गलत फ्रॉम फ्रॉम एफ आर वाई Now you can see I'm just login and type the ls the amit volumes is available maine banaya to nahi tha na container two pair cd amit volume and type the ls sari file aa gayi now touch touch or either mkdir with the name of like delhi delhi india india us लाइक मैंने यहाँ पे कोई काम करा एल एस तो यानी कि ये जो मैंने काम करा है ये मेरे को दूसरे कंटेनर पे भी मिलना चाहिए यस और नो एवरीवन यस सर गाइस सो ई एक्स आई टी एग्जिट एंड डी ओ सी के ई आर डॉकर एच टी ए आर टी स्टार्ट गिव द docker docker exec execute hyphen it give the con one slash bin slash bash now type the ls cd amit type again ls you can see the delhi india rakesh here that means ki agar aap ek container ke andar koi bhi data rakh rahe ho automatically replicate ka ho raha hai second container ke andar Clear everyone? Like I'm again exit exit docker docker ps its container one is running I'm just docker docker start start con con two and docker docker exec execute hyphen it con con two slash bin slash bash तो मैंने आपको बताया था आप नेम या आईडी कुछ भी यूज कर सकते हो नाउ द ls एंड द cd amit
एंड देन टैप द एलएस और ये देखिए डॉकर वन के अंदर भी वो फाइल्स आ गया, डॉकर टू के अंदर सेम है। अगर डॉकर थ्री के अंदर करनी है, फोर के अंदर करनी है, तो आप मल्टीपल कंटेनर बना सकते हो और अपने वॉल्यूम्स को एक वॉल्यूम्स को बिटवीन कंटेनर शेयर कर सकते हो, और जो भी डेटा आप एक कंटेनर के अंदर रखेंगे तो दूसरे में, अगर आपका एक कंटेनर डिलीट भी हो जाएगा देन यू कैन आल्सो एक्सेस द डेटा टू अनदर कंटेनर। तो एक कहते हैं रेप्लिका कॉपी हमने क्रिएट कर दिया बिटवीन कंटेनर। नाउ गाइस ये तो था हमारा कंटेनर टू कंटेनर, अब मुझे बनाना है फिजिकल मशीन टू कंटेनर। तो अगर आप फिजिकल मशीन टू कंटेनर बनाना चाहते हो EXIT exit, नाउ मैं यहाँ पे जाता हूँ, मैं पहले अपनी एक लोकेशन लिख लेता हूँ लाइक cd/home और /ec2, मेरी एक डायरेक्टरी है cd/home ec2, मैं अभी फिलहाल किस डायरेक्टरी के अंदर हूँ, ec2 डायरेक्टरी के अंदर हूँ अपनी मशीन पे। नाउ touch iccp infotech, मैंने एक फाइल बनाई iccp infotech के नाम से pankaj पंकज के नाम, got it, now enter। ये मैंने काम कहां पे करा थी, फिजिकल मशीन पे। नाउ आई एम जस्ट टाइप docker डॉकर run रन -it -name नेम con 3 कंटेनर 3 बनाना चाहता हूं मैं -v for paste /home /ec2 ओके colon /iccp कि मेरी एक डायरेक्टरी बने विद द नेम ऑफ आईसीसीपी नाउ स्पेस -- privilege privileged is equal to true and give the container 3 के लिए कौन सी इमेज हम यूज करना चाहते हैं ubuntu /bin/bash now enter I'm just logging with container 2 at the ls command you can see in this ls command iccp directory is created yes or no ये डायरेक्टरी आ गई जो मैंने यहाँ पे नाम दी थी यानी कि ये जो डेटा है इसका वो कहाँ पे कॉपी हो रहा है आईसीसीपी के अंदर नाउ द सीडी आईसीसीपी टाइप एलएस इनपुट टाइप और पंकज दोनों आ गए बेस मशीन का डेटा लाइक यू क्रिएट डेटा लाइक mkdir एंड hello इंडिया टाइप एलएस ये मैंने वो कहाँ पे करा है कंटेनर पे आप देखिए आपकी फिजिकल मशीन में भी EC2 फोल्डर के अंदर मिलेगा लाइक एग्जिट एंड EC2 एंड टैप द एलएस द हेलो इंडिया क्लियर गाइस यस सर कौन सी ये वाली यहां पर डॉकर रन हो गया प्लस मैंने अपना सोर्स दे दिया सोर्स है पेस्ट वेरिएबल -b का एक्यूरेट मैं वर्ड यहाँ पे बोल रहा हूँ मेरे स्किप हो गया है तो बेसिकली यहाँ पर आपका पेस्ट के लिए होता है मतलब वेरिएबल मतलब जो भी कंटेंट है मेरा इंटरनल लोकल कंटेंट सोर्स को कॉल कर रहा है फिजिकल टू तो यहाँ पे फिजिकल ही है ना यहाँ तक मेरी फिजिकल मशीन है तो मैं क्या कर रहा हूं मैं एक कंटेनर बना रहा हूं देन पेस्ट हो रहा है कहां पे यहां पर पेस्ट हो रहा है इसमें से आईसीसीपी में तो कंट्रोल वी फॉर यूज पेस्ट तो अगर कोई भी डेटा ही इस लोकेशन पे है तो वो कहां पे हो जाए इस लोकेशन पे हो जाए तो ये जो मेरी लोकेशन है ये मेरे सिस्टम की लोकेशन है और ये वाली जो लोकेशन है दिस इज माई इस नाम से एक डायरेक्टरी कहां पे क्रिएट हो जाए मेरे कंटेनर पे then the privilege is equal to true और Ubuntu में use करना चाहते हैं या if you can create
Amazon. Wait, I'm just saying. Go to the Docker. अगर आप किसी और पे क्रिएट करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, D-O-C-K-E या Docker Hub. क्योंकि हमें एक्यूरेट नेम चाहिए होता है, लाइक AMA. तो Amazon Linux, I'm searching Amazon Linux. So what is the name? Amazon Linux. This is the name of Amazon Linux. So मैं चाहता हूँ कि वो मेरा Ubuntu पे ना करके किस पे क्रिएट करे, Amazon Linux पे. तो AMAZONELINUX Linux. क्या हुआ? सर E नहीं है उसमें, Amazon में E नहीं है. Got it. And give the container name. मैं यहाँ पे कर देता हूँ Confor. तो देखिए क्या करेगा, पहले इमेज को पुल करेगा क्योंकि हमारे पास Ubuntu की इमेज थी, Amazon Linux की तो नहीं थी ना. हो सकता है आपको Red Hat पे बनानी है, तो Bash पे आ गया. Type the ls. ICCP देखिए यहाँ पर, cd ICCP, टाइप ls. तो हेलो इंडिया आ गया, ICCP इंफोटेक भी आ गया, पंकज भी आ गया, लाइक touch up. नाउ टाइप द ls. तो up फाइल आपको दी गई. नाउ आई एम जस्ट क्लिक ऑन एग्जिट, टाइप द ls. up इज ऑल्सो शो इन हेयर, लाइक D-O-C-K-E Docker E-X-E-C execute hyphen IT and the container name क्या था हमारा, con 4 था, 3 था, con 3 slash bin slash bash bash Docker start start con 3 and I tap the ls, cd iccp, then tap the ls. So up देखो यहाँ पर क्यों, क्योंकि basic physical storage और दोनों container, ये तीनों एक आपस में क्या interconnected है. मैंने इस बार क्या करा है, मैंने volume को बनाया था कहाँ पे, base machine पे. और मैंने क्या करा, पहले con 3 के साथ share करा Ubuntu में, दूसरा मैंने उसी volume को share कर दिया EC2 के साथ. इन तीनों में से अगर कोई भी काम करेगा तो तीनों आपस में देख सकते हैं. गॉट इट द पॉइंट एवरीवन. डिलीट कर दिए थे ना, दो ही हैं. एग्जिट, वन टू थ्री, तीन है. वन को भी मैंने ऑन करा था ना, दोबारा से बनाया था ना नए कंटेनर. क्लियर गाइस? गाइस कोई yes. बोर हो रहे हो क्या डेवऑप्स में? थैंक यू. सो इनफ फॉर टुडे या कंटिन्यू?